ये वाला मॉडल है RR 310 जो पाची वालों ने निकाला है बड़ा। ओ भाई साहब सारा कूलेंट हो गया यार खड़ी बाइक का। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। स्वागत है आपका एक नई सुबह में प्यारी सी वीडियो के साथ। तो जैसा कि आप सबको पता है कि आज संडे भी है और आज करवा चौथ भी है, तो आज हम जाएंगे। तो प्लान तो था हमारा कहीं पे राइड पे जाने का, तो लेकिन राइड किसी वजह से कैंसिल हो गई है। तो जो पूरे राइडर थे इकट्ठे नहीं हो पाए, किसी को कोई काम था तो इसलिए पोस्टपोन कर दी है राइडिंग। तो आज गौतम भाई को अपनी KTM में कुछ काम करवाना था, सर्विस वगैरह करवानी थी, तो उसके लिए जाएंगे आज लुधियाना। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ, देखते हैं क्या क्या काम होता है, क्या क्या काम करवाते हैं। कुछ हम अपनी बाइक का भी करवाएंगे, देखते हैं करवाते हैं कि नहीं करवाते हैं, तो आगे चल के पता चलेगा। तो बने रहिए एंड तक। तो लो जी, हम हेलमेट पहन के रेडी हो चुके हैं बिल्कुल, बस ग्लव्स वगैरह पहनने हैं हमारे पास ही है और फिर निकलते हैं। तो गौतम भाई भी आ चुके हैं KTM पे, तो चलिए बस निकलते हैं लुधियाना के लिए। चलिए तो गाइज हम हो गए हैं रेडी। तो गौतम भाई भी बस रेडी हैं, कैमरा माउंट कर रहे हैं हेलमेट पे, तो उसके बाद निकलते हैं। लो जी लो, पहुंच गए हैं हम कमल चौक में। तो आज है करवा चौथ, देखते हैं क्या रौनक है बाज़ार में। तो अभी बज रहे हैं कुछ सुबह के 11, तो कुछ खास रौनक अभी दिखाई दे नहीं रही बाज़ार में। धीरे धीरे हो सकता है हो जाएगी, लेकिन अभी तो कुछ खास रौनक नहीं है। फिरोज खान आ रहा है यहाँ पे, जागरण है नवंबर में। लो जी आ गया बस अड्डा चौक, बस स्टैंड चौक। लो जी, फ़ोन को साथ के साथ लगा लें चार्ज, इसकी बैटरी काफ़ी लो है। गौ माता आ गई, कुछ है ही नहीं कुछ। ओ डर क्यों रही है, डर रही है गौ माता। तो लीजिए फ़ोन कर लिया कनेक्ट, तो अभी निकलते हैं। देखिए इधर ही देख रही है गौ माता भी। तो चलिए चले। ओके
लेट्स गो, लेट्स गो। भाई साहब सारा कूलेंट हो गया यार, खड़ी बाइक का। तो यही दिक्कत है जो अभी दिक्कत, ये देखिए यहाँ से उबल रहा है ना, दिख रहा है आपको, ये देखिए। तो मेरे हिसाब से यहीं से सारा कूलेंट ना निकल रहा है अभी। इसका नट ढीला है इसका, वो देखना निकल रहा है, ये देखिए यहाँ से उबल रहा था। हाँ यही पैप से आ रहा है ना, ये नट ढीला लग रहा है इसका। तो यहीं से सारा कूलेंट निकल रहा है। देखिए कितना भाई साहब, कितना कूलेंट चूंगा यार। तो यही दिक्कत अभी जो दिखा के आनी है यार इसकी। तो चलिए निकलते हैं फिर, जल्दी से जल्दी जाके दिखाते हैं। तो इसके तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी ना। भाई दिखा रहे हैं अपनी बाइक भैया को। तो ये भैया का गैराज छोटा सा बनाया हुआ है यहाँ पे उन्होंने। तो ये खड़ा अपना अपाची। तो अभी ये देखिए थोड़ा सा कूलेंट निकला है, अभी भी भैया ने नया कूलेंट भरा है। तो हम अभी देखते हैं, ये वाइज़र जो टूटा हुआ है ये डलवाना है नया। तो एजेंसी से देख के आते हैं। आज तो मार्केट बंद होगी, संडे है, तो पता करके आते हैं एजेंसी से टीवीएस की, अगर वहाँ से मिल जाए तो डलवा ही देते हैं ये नया। तो चलिए निकलते हैं। आज तो काम बना नहीं, बोल रहे हैं संडे है। भाई करो आगे। तो दिखाते हैं आपको आज लुधियाना की अनएक्सप्लोरर गलियां। तो देखिए कौन सी गली कहाँ जाती है, आज आपको दिखाते हैं। वैसे हम जा रहे हैं मेन रोड पर चढ़ने के लिए। कहाँ है गली जो लेफ्ट साइड हो जाएगी? ये आ गई, ये आ गई। आजा आजा गौतम भाई आजा। लीजिए आ गए हैं हाईवे पे। अभी हमें होना है दूसरी साइड। गौतम भाई ने थोड़ा सा सामान लेना है अपनी बाइक का, KTM का। तो आ गए हैं KTM के शोरूम में। तो चलिए अंदर जाके पता करते हैं, अगर मिल जाए तो यहीं से फिट भी करवा लेंगे। बाकी पहले पता करते हैं अंदर जाके, तो करते हैं बातचीत, देखते हैं क्या कहते हैं।
तो गौतम भाई का तो काम बना नहीं, बोल रहे कि आज संडे है इस वजह से सामान नहीं मिलेगा और सर्विस स्टेशन भी आज बंद है। तो पता करते हैं अपनी टीवीएस का, अगर इसका वाइजर मिल जाए तो। बाकी वहाँ जाके पता चलेगा कि क्या सीन बनता है, इसका भी आज मिलेगा कि नहीं मिलेगा। चलो हमारा तो अपने जगराओं से मिल ही जाएगा वहाँ से भी, लेकिन गौतम भाई का मुश्किल है। KTM की शोरूम वहाँ पे जगराओं में नहीं है, तो उनको तो लुधियाना ही आना पड़ेगा। अपना तो काम वहाँ पे जगराओं में भी हो जाएगा वैसे। तो देखते हैं, अगर यहाँ से मिल गया ठीक है, वरना जगराओं से हो जाएगा आज कल परसों, हम तो लोकल करवा ही लेंगे। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं क्या बनता है अपना। तो आ गए हैं गीतांश TVS के शोरूम पे आ गए हैं। तो यहाँ से पता करते हैं, अगर वाइज़र हमारा मिल जाए तो पूछते हैं अंदर जाके क्या कहते हैं और कितने का कहते हैं। जो साइडों की है ना, 700 रुपये की एक पड़ेगी। कौन सी साइड होती? जो लेफ्ट साइड है, तीन हिस्सों में आता है ना, फ्रंट तो वाइजर हो गया। हाँ, और एक लेफ्ट राइट होती है ना हाउसिंग, वो तो इससे एक साथ नहीं आता पूरा? एक साथ नहीं आता, अलग अलग आता है। अच्छा, तो किस किस प्राइस के हैं? वो दोनों 700 के हैं? एक चीज़ जो लेफ्ट राइट है वो 700 रुपये से, ओके। वाइजर है, वाइजर 450। 450 का वाइज़र है, 700 का वो हो गया दोनों, है ना? एक 1400 का हो गया, वो सारे में मिला के 2000 हो गया। 2000 का पूरा आएगा। ओके। तो ये देखिए यहाँ पे चल रहा है काम बाइक वगैरह का। तो भाई साहब पता किया अंदर से वाइज़र, वो बोल रहे हैं 3 हिस्सों में आता है, लेफ़्ट राइट, और ये हो गया राइट वाला, ये लेफ़्ट वाला और ये फ्रंट वाला। तो 700 का ये एक है, 700, 700, 1400 और 450 का ये है, 1850, 2000 के आसपास ये पूरा सिस्टम पड़ता है ओरिजिनल वाला। भाई साहब कौन ही चेंज कराएगा इतना महंगा यार। अभी तो यूट्यूब से आता भी कुछ नहीं है, देखते हैं क्या बनता है। डलवाते हैं कि अभी देसी डलवाते हैं। देसी सुना है अभी 400-500 तक का आ जाता है, तो बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो चलिए देखते हैं क्या बनता है अभी। तो हम अभी आ गए हैं सीधा TVS शोरूम के अंदर, जो नई बाइक वगैरह उन्होंने लॉन्च की है, तो वो सब देखने आए हैं एक बार। तो ये भी काफ़ी बढ़िया मॉडल है। तो इसका प्राइस कुछ पड़ता है लगभग 2,25,000 30,000 के बीच में इसका प्राइस है। तो काफ़ी बढ़िया लुक है। तो ये वाला मॉडल है RR 310, जो अपाची वालों ने निकाला है बड़ा मॉडल 310 सीसी का। तो काफ़ी बढ़िया लुक है, आप देख सकते हो 360 व्यू अपाची RR 310 का। क्या ही शानदार बाइक बनाई है यार अपाची वालों ने ये वाली। तो अभी आपको इसके सिनेमैटिक शॉट भी दिखाएंगे, तो देखिए पहले। तो ऑन करके दिखाते हैं आपको। कुछ इस तरह से इसका मीटर रहने वाला है, पूरा डिजिटल मीटर है मोबाइल के जैसे। जैसे ना से मोबाइल ही रख दिया हो आगे, ऐसा लग रहा है, बिल्कुल मोबाइल की शेप का बना रखा है मीटर इसका डिस्प्ले। तो काफ़ी शानदार बाइक है लुक वाइज भी। आगे जाओ। तो लीजिए फ्रेंड्स, आ गए हैं घर पे। तो बाइक खड़ी है अभी घर के बाहर, तो अभी देखते हैं
कब तक चांद निकलता है। तो टाइम हो गया कुछ 6:30 बज गए हैं शाम के। तो देखते हैं कितने बजे चांद निकलता है, फिर चलेंगे ऊपर और दिखाएंगे आपको आगे का सीन। तो गाइस हम आ चुके हैं ऊपर, तो चांद निकल आया है। तो वो देखिए चांद निकला है, लाल सा बिल्कुल से दिखाई दे रहा है। पटाखे भी चल रहे हैं। ये क्या पानी आ गया ये थाली गई चलो बस इन्ने टाइम होता है बहुत खा कर पानी पियो और पानी ये सुन के आते चक्कर नहीं का चक्कर आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कैसा लगा आपको हमारा आज का वीडियो। हमें तो बहुत मज़ा आया, आज राइड भी की। तो ऐसी वीडियो आगे देखने के लिए हमारा चैनल ट्रैवल वर्ल्ड विद वर्मा जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।